एक खूबसूरत जंगल में एक छोटा सा परिंदा रहता था जिसका नाम चीनू था। चीनू हर रोज आसमान में उड़ता और खुशी से गाना गाता था। एक दिन तेज हवा चली और चीनू का घोंसला दरख्त से नीचे गिर गया। चीनू जमीन पर बैठा उदास हो गया, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। चीनू छोटी छोटी टहनियां और पत्ते जमा करने लगा। कुछ देर बाद चीनू ने दरख्त पर नया खूबसूरत घोंसला बना लिया। चीनू खुशी से आसमान में उड़ने लगा और गाना गाने लगा।